2 दिन की तेज बारिश, आंधी व तूफान से हजारों किसानों की खड़ी फसल हुई बर्बाद। पूर्व विधायक जाहिद बेग ने क्षेत्र का भ्रमण कर प्रभावित किसानों का हाल जाना। किसानों की फसल नुकसान का त्वरित सहायता राशि आवश्यक। आप देख रहे हैं NIP न्यूज़ भदोही से। लगातार दूसरे दिन गुरुवार की रात्रि भारी बारिश व आंधी तूफान में किसानों की खड़ी फसल सहित अनेकों पेड़ गिर जाने से कई पक्के मकान भी क्षतिग्रस्त हुए हैं। पूर्व विधायक जाहिद बेग ने क्षेत्र का भ्रमण कर तेज बारिश से प्रभावित किसानों से मुलाकात कर मकनपुर में विशालकाय पीपल का पेड़ जड़ से उखड़ गया, जिसमें राजमूरत यादव का पक्का मकान क्षतिग्रस्त हो गया। आप देख रहे हैं NIP न्यूज़। लगातार बने रहिए खबरों के साथ। ये आने वाले दिनों में जानवर के खाने के लिए भी लाले पड़ जाएंगे। जो हालात है, जो पानी बरसा हुआ है, कि जानवरों के खाने के लिए भी चारा नहीं बचेगा। सरकार से आप क्या हमारी मांग है, मांग मैं करूँगा, चल के बात करूँगा SDM से, DM से, कि जो भी आय किसान का होता है फसल का, उसका पूरा मुआवजा दिया जाए, घर सहित और अनाज सहित। जिस तरह बड़े पूंजीपतियों को किसान आप लोन माफ़ कर देते हैं, करोड़ हजार करोड़ रुपया माफ़ कर सकते हैं, तो किसान जिसे खाने के पास कुछ नहीं है, इसके अलावा रहने के लिए कुछ नहीं है, उनको पूरा मुआवजा सरकार से मांग मैं करूँगा। क्योंकि हमारे विधानसभा के क्षेत्र में जो भी नुकसान हुआ है पूरा आंकड़ा करा के उनको मुआवजा दिया। विद्युत विभाग के संविदा कर्मियों ने वेतन भुगतान की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया है। 7,500 की जगह ठेकेदार दे रहा सिर्फ 1,500 रुपये। भदोही जनपद से आप देख रहे हैं NIP न्यूज़। विद्युत संविदा मजदूर संगठन उत्तर प्रदेश के भदोही कर्मियों ने शुक्रवार सिविल लाइन स्थित कार्यालय पर वेतन को लेकर धरना प्रदर्शन किया और जमकर नारेबाजी की। भदोही अध्यक्ष तेज नारायण यादव ने कहा कि संविदा कर्मी से लोकल फॉल्ट दुरुस्त करने में रात दिन नहीं देखा जाता, लेकिन वेतन के नाम पर हीला हवाली हो रही है। शासन की मंशा व शासनादेश के मुताबिक संविदा कर्मियों को 7,500 रुपये वेतन खाते में पहुंचने का आदेश दिया गया था, लेकिन ठेकेदार मात्र 1,500 रुपये के हिसाब से कर्मियों को नगद दे रहे हैं और घोर शोषण किया जा रहा है। अगर कार्रवाई नहीं होती है तो लगातार ये धरना चलता रहेगा। आप देख रहे हैं NIP न्यूज़। लगातार बने रहिए खबरों के साथ। आपका नाम? मंसूर अली। किस लिए धरना प्रदर्शन हो रहा है ये? भाई हम लोगों का जो सरकारी पैसा आ रहा है हम लोग खाते में नहीं दिया जा रहा है, हाथ में दिया जा रहा है, वो कम दिया जा रहा है। कौन दे रहा है हाथ में? ठेकेदार देता है। क्या नाम है? पप्पू सिंह। ऐसा क्यों कर रहे हैं? आपने एक्शन महोदय से कहा या SC साहब से कहा? SDM साहब से कहा, SC साहब से कह चुके हैं, लेकिन कोई उनका रिजल्ट नहीं मिला। क्या कह रहे हैं SDM साहब? कह रहे हैं बस बात करेंगे। अच्छा, आपकी क्या डिमांड है? कैसे लेना चाहेंगे आप? विभाग को पैसा हम लोग के लिए आ रहा है, जितना हम लोगों का, हम लोग को अपना चेक द्वारा दिया जाए, हम लोग का इंश्योरेंस कराया जाए। कितना आ रहा है आप लोगों का? 7,500 8,000 रुपये तनख्वाह आता है। 7,500 8,000 आता है। हाँ। कितना मिल रहा है? 1,500 मिलता है। बाकी पैसा? अब और इसी बहुत सा साथियों को मिलता भी नहीं, बंदरबाट हो जाती है बाकी पैसा। कितने संविदा कर्मी हैं? तो कुछ 70-72 आदमी हैं। कितने को मिलता है? बस 20 लोग को, बस कहाँ वो लोग 18 लोग देंगे, बस से ज़्यादा आदमी नहीं रखेंगे। 18 लोगों को पैसा मिलता है। कितना मिलता है? 1,500 रुपया। और कितने लोग बचे हैं जो जिनका पैसा नहीं दिया था? 18 से निकाल दीजिए आप, ये हो गए 50-52 आदमी बच गए। 52 आदमी को पैसा नहीं मिलता। वो तब किस बिहेव पे वो काम करते हैं? क्या ऊपरी कमाई है क्या उनकी? नहीं भाई, पब्लिक जो मिल जाता है कुछ। पब्लिक का क्या मतलब? काम चला रहा है आदमी। नहीं, कैसे पब्लिक को ब्लैकमेल करके आप पैसा लेते हैं? अपने मेहनत के ऊपर जो देता है मिल जाता है, भैया मिल जाता है। बहुत से हाथ में हटा दिया गया, उनको रखा जाए। ये सब संविदा कर्मी है। ये सब संविदा
इसमें कितने लोगों को पैसा नहीं मिलता वो हाथ उठाए? आप लोग किस उस पे जो है काम करते हैं? जब पैसा मिलता नहीं तो क्यों काम करते हैं? आश्वासन दिया था आपसे पैसा मिलेगा। कैसे जीविकापार्जन चल रहा है? बच्चों का भरण पोषण कैसे कर रहे हैं? कहाँ पैसा नहीं मिला? उपरंती कमाई आता है, उसी से बच्चे का पेट चलता है। हाँ, उपरंती कमाई आता है साहब, वही बच्चे का पेट बढ़ता है। ऊपरी जो कमाई। 25-50 दे देता है बिजली बनाते समय, जो मेहनत करते हैं, खम्भे पे चढ़ते हैं, जो पाते हैं वो अपने परिवार को खिलाते हैं। ठीक।